अली, क्या तुमने कभी सोचा माहम, हम जिंदगी में कुछ चेहरों से इतने जाड़ जाते हैं कि वो चेहरे चले भी जाएं तो उनकी आवाजें बाकी रह जाती हैं। तुम गई हो, पर तुम्हारी बातें, तुम्हारी हंसी, तुम्हारी खामोशियां सब रह गईं। मैं तन्हा नहीं हूं माहम, तुम हर दीवार, हर सांस, हर पिल में हो। पता है, मैंने कभी तुम्हें समझाया नहीं कि मैं तुमसे इतना क्यों जाड़ा। शायद इसलिए कि मैं खुद नहीं जानता था। बस तुम थी, और मेरे अंदर एक बेआवाज सा शोर था। तुम मेरी जिंदगी का वो सफ़ा थी जिसे मैं बार बार पढ़ता था, लेकिन पलटने से डरता था, क्योंकि मैं जानता था इस सफ़े के बाद कहानी बदल जाएगी। और अब वो सफ़ा फट चुका है और कहानी का तसलसल टूट चुका है। माहम, तुमने पूछा था ना कि मैं खामोश क्यों हूं, तो सुनो। खामोशी वो ज़बान है जिसमें सबसे ज्यादा चीखें छपी होती हैं। अली, तुम्हारी खामोशी मेरे अंदर सवाल बनकर गूंजती रही। मैं हर रात तुम्हारी आंखों को याद करती थी, इन आंखों में सच देखने की कोशिश करती थी, मगर वहां धुंध थी, कोई ऐसा पर्दा जो तुमने मेरे और अपने बीच खींच रखा था। क्या तुम्हें लगता है कि मैं सच सुनने के लायक नहीं थी? तुम्हें खुद अपनी सच से शर्मिंदगी थी। मोहब्बत में शर्मिंदगी की कोई जगह नहीं होती अली। मोहब्बत तो वो आईना है जो हमें हमारा असल चेहरा दिखाता है। तुमने मुझे मेरी आंखों में देखने से पहले ही छोड़ दिया। तुम्हारी वो चुप, वो अधूरी बातें, वो उनकही बातें, ये सब मुझे मार गई अली। ना तुम गए, ना मेरा की, पर हमारा रिश्ता वहीं मर गया था जहां तुमने सच छुपा लिया था। माहम, मुझे लगा था कि वक्त के साथ सब कुछ ठीक हो जाएगा, कि तुम मेरी खामोशी समझ जाओगी, कि तुम मेरी आंखों में वो सब कुछ पढ़ लोगी जो मैं कहने से कासिर था। पर शायद मैं भूल गया कि तुम किताबें नहीं पढ़ती, तुम दिल पढ़ती हो। और दिल में जब धोखा छुपाया जाए तो मोहब्बत का रंग मांद पड़ जाता है। मैं तुम्हें खोना नहीं चाहता था माहम, इसीलिए तुमसे वो सब नहीं कहा जो कहना जरूरी था। लेकिन मैं गलत था। मोहब्बत को छुपाने से वो महफूज नहीं होती। मोहब्बत तो सच से सांस लेती है, और मैंने इसकी सांस रोक दी थी। अब जो तुम गई हो, तो मुझे लगता है कि तुम कभी मेरी थी ही नहीं, या शायद मैं तुम्हारी काबिल नहीं था। क्या तुम जानते हो अली, मोहब्बत में सबसे ज्यादा तकलीफ तब होती है जब हम जानते हों कि सामने वाला हमें चाहता है, लेकिन फिर भी छुपता है, झूठ बोलता है, भागता है। तुम्हारी चाहत सच थी, पर तुम्हारा रवैया बुज़दिल था। तुम्हारी मोहब्बत में शिद्दत थी, मगर तुम्हारी अमल में कमजोरी। मैंने तुम्हें एक मौका दिया था कि तुम सब कह दो, सब बता दो, लेकिन तुमने वो मौका भी चाप के हवाले कर दिया। और अब मैं खुद से वादा करती हूं कि मैं किसी ऐसे रिश्ते में वापस नहीं जाऊंगी जहां सच कहने की हिम्मत ना हो। मैंने तुम्हें मोहब्बत की हद तक चाहा, और शायद इसी मोहब्बत ने मुझे अंधा कर दिया। मैंने सोचा कि अगर मैं सब कह दूंगा तो तुम चली जाओगी और मैं तन्हा हो जाऊंगा। लेकिन अब समझ आया है माहम, तुम्हें सच ना बताकर मैंने वही खो दिया जिसके बगैर तन्हाई का मतलब ही नहीं रहता। तुम वो खामोशी थी जिसमें मेरी दुनिया आबाद थी। अब शोर है, सिर्फ शोर, और इस शोर में तुम्हारी आवाज नहीं है। मैं खुद से भाग रहा हूं, हर चीज से, हर अक्स से, हर ख्वाब से जो तुम्हारी साथ जाड़ा था। अली, मैं तुम्हें मुआफ कर चुकी हूं, लेकिन अब वापस नहीं आ सकती, क्योंकि अगर मैं आ गई तो फिर से अपनी इज्जत नफस खो दूंगी। मैं वो माहम नहीं रही
जो तुम्हारी खामोशी में सच ढूंढती थी। मैं अब वो माहम हूं जो खुद से सच बोलती है, और सच ये है कि तुम्हारी मोहब्बत सच होने के बावजूद मेरे लिए मुकम्मल नहीं थी। तुमने मुझे चाहा, मगर पूरे दिल से नहीं, पूरे एतमाद से नहीं। और अब मैं वो जिंदगी जीना चाहती हूं जहां मेरा अपना सच हो, मेरी अपनी रोशनी हो, और मेरी अपनी खामोशी हो। कभी सोचा नहीं था कि दोबारा इसी प्लेटफॉर्म पर आऊंगा। वक्त ने गोल दायरा बनाया है। मैं वही हूं, बस तुम नहीं हो। मैं नहीं जानती क्यों आज दिल फिर इसी प्लेटफॉर्म की तरफ खिंच आया। शायद कुछ अधूरा रह गया था, शायद कोई बात बाकी थी। यही जगह थी ना जहां हम आखिरी बार मिले थे। तुम खामोश थे और मैं समझने की कोशिश में बखर रही थी। मेरी खामोशी में बहुत कुछ छुपा था माहम, पर तुमने हमेशा मेरी नजरों से पढ़ना चाहा, और मैं आंखें झुका लेता था। खामोशी अक्सर बहुत कुछ कह जाती है, और तुम्हारी खामोशी ने मेरे अंदर शोर भर दिया। तुम्हारी जाने के बाद लफ्जों की कीमत का एहसास हुआ। तुम थी तो सब कुछ था, अब हर बात आधी लगती है। अली, तुम्हें शायद अंदाजा नहीं, मगर तुम्हारी गैर हाजिरी मेरे दिनों में सन्नाटा ले आई, जैसे हर लम्हा सिर्फ इंतजार है। जानता हूं मेरी ताखीर ही हमारा फासला बन गई, लेकिन कुछ बातें वक्त मांगती है, और कुछ वक्त कभी लूट कर नहीं आता। तुम्हारी बगैर मैंने खुद को जाना, लेकिन हर बार तुम्हारी कमी एक साया बनकर मेरे साथ रही। तुम्हारी गैर मौजूदगी मेरी सांसों की गिनती बन गई थी। हर लम्हा तुम्हारी ख्याल में जीता रहा हूं। काश तुमने एक बार बस इतना कह दिया होता कि रुक जाओ, मत जाओ, तो शायद सब कुछ रुक जाता। तो क्या अब भी मेरे पास मौका है? आइए, प्लेटफॉर्म फकत यादें देगा, और फिर कोई ट्रेन आकर सब ले जाएगी। तुमने जो नहीं कहा वो सब कुछ था, और मैं वही सब कुछ सुनने आई थी जो कभी कहा ही नहीं गया। तुम्हारी आंखें हमेशा सच बोलती थीं, मगर मैं उनसे नजरें चरा कर जीता रहा। अब पता चला वो हार थी। मैं अब भी वही हूं अली, बस तुम्हारी खामोशी से थक चुकी हूं। अगर आज भी कुछ नहीं कहोगे तो फिर कभी मत कहना। तुम सवाल नहीं थी माहम, तुम वो जवाब थीं जिसे मैं समझने में देर कर गया। अब समझ आया, तुम्हारा सुकूत चीख थी। हमने वक्त को बहुत इज्जत दी, पर शायद वक्त ने हमें नहीं दिया। ये सजा थी या सबक? कभी कभी चाहकर भी अल्फाज नहीं मिलते। दिल बोलना चाहे तो ज़बान साथ नहीं देती, और वक्त गुजर जाता है। मुझे अब भी वो दिन याद है जब हम बेखौफ होकर ख्वाब बांधती थे। अब डर सिर्फ ये है कि कहीं देर ना हो जाए। अगर वक्त पीछे जा सकता तो मैं पहला शख्स होता जो तुम्हारी खामोशी का मतलब समझ लेता। तुम्हारी आंखें सवाल करती थीं, मैं जवाब देने को तैयार थी, बस तुम्हें समझने का इंतजार था। फिर भी अगर मैं कहूं कि अब की बार कुछ मुख्तलिफ करना चाहता हूं, अब की बार तुम्हारा हाथ थाम कर सच कहना चाहता हूं। अली, अगर आज भी तुम वही हो, तो मैं अब वो नहीं रही जो खामोशी से बर्दाश्त करे। मैं दोनों ले आया हूं माहम, देर से सही पर खाली हाथ नहीं आया। मेरी बात सुनो, अगर तुम्हारी दिल में अब भी मेरे लिए कोई जगह है तो वक्त ज़ाय मत करना। मैं हर चीज तुम्हारी सामने रख दूंगा, मेरा दिल, मेरा खौफ, मेरा सच। कुछ भी छुपाऊं तो खुद को खो दूंगा। हमने जो खोया है वो पलट कर नहीं आएगा, मगर जो पास है इसे थाम सकते हैं। हाँ माहम, इस बार हम न सिर्फ साथ चलेंगे बल्कि मंजिल तक साथ रहेंगे। मैं थक चुकी हूं अली, तन्हा लड़ते, खामोश चलते। अब अगर तुम साथ हो तो मैं फिर से जी सकती हूं। जिंदगी दूसरी बार शायद आसान नहीं होती, मगर जब तुम साथ हो तो हर आगाज नई रोशनी लगता है। बस एक सच, एक लम्हा, एक हाथ, और मैं सब भूलने को तैयार हूं, लेकिन सिर्फ अगर तुम भी मेरे साथ हो। अली, मैं वही उम्मीद हूं माहम, अगर तुम चाहो तो। यार, जिंदगी कभी कभी इतनी बेमानी लगती है कि दिल करता है सब छोड़ छाड़ के कहीं दूर चला जाऊं। यार, ऐसे वक्तों में यही जगहें होती हैं जो हमें संभालती हैं, न कोई सवाल, न जवाब,
बस यही सोच रहा था कि क्या कोई वाकई हमें समझे बगैर हमें चाह सकता है। चाहना तो आसान है अली, लेकिन समझना वो बहुत कम लोग करते हैं। माहम तो चली गई, लेकिन इसके जाने के बाद जो खालीपन है ना, वो किसी लफ्ज़ में बयान नहीं हो सकता। मैंने तुम्हें पहले भी कहा था, कुछ रिश्ते बस याद रहने के लिए होते हैं, निभाने के लिए नहीं। तुमने कभी ऐसा महसूस किया कि तुम किसी को खो दो और वो खोया हुआ शख्स तुम्हारी अंदर रह जाए? हाँ अली, मैंने भी खोया है। शायद इसीलिए तेरी हर बात समझ आती है। मैं इस पार्क में बस इसलिए आता हूं कि यहाँ की खामोशी मुझे शोर से बेहतर लगती है। ये पार्क, ये दरख्त, ये खामोश बेंचेस, ये सब संभालते हैं हमें। हम सोचते हैं बस। लोग कहते हैं वक्त हर जख्म भर देता है, लेकिन वक्त तो बस आदतें बदलता है, दर्द तो वहीं रहता है। वक्त ज़ाहिरी जख्म तो भर देता है, दिल के अंदर के घाव वो सिर्फ हम जानते हैं। कभी कभी लगता है हम सिर्फ जिंदा रहने के लिए जी रहे हैं, जीने के लिए कुछ बाकी नहीं रहा। तो जीने की बात करता है, पर मैं तो बस सांसें ले रहा हूं, जीना तो कहीं खो गया है। मैंने माहम से कुछ भी नहीं मांगा, सिर्फ ये चाहा कि वो थोड़ी देर मेरे साथ बैठ जाए। तुमने कुछ नहीं मांगा, पर शायद वो थोड़ी देर भी बहुत ज्यादा थी इसके लिए। शकील, तुम हमेशा कहते हो कि मैं ज्यादा सोचता हूं, पर क्या करो, जब दिल में सवाल हों तो नींद कहाँ आती है। हाँ अली, तो बहुत सोचता है, लेकिन शायद यही तेरा तरीका है खुद को जीता रखने का। माहम कहती थी कि तुम खुद को कमजोर ना समझो, लेकिन कमजोर होना भी कभी कभी जरूरी होता है। कमजोरी भी इंसानियत का हिस्सा है, हमें मुकम्मल नहीं होना चाहिए, बस सच्चा होना काफी है। अब सोचता हूं शायद मोहब्बत का मफहूम ही बदल गया है हमारे दौर में। मोहब्बत अब एक लफ्ज बन के रह गई है, जज्बा नहीं रहा। तुम्हें लगता है कि इंसान किसी को सच में भूल सकता है? मुकम्मल तौर पर नहीं यार, भूला नहीं जा सकता। हम सिर्फ जीना सीख जाते हैं बगैर उनके। तुम भी तो माहम को जानते थे, वो जितनी खामोश थी इतनी ही गहरी भी थी। हाँ, मैं जानता हूं, वो कम गो जरूर थी, पर उसकी आंखें बहुत कुछ कह जाती थीं। मुझे डर लगता है कि अगर मैंने कुछ कहा तो सब कुछ बखर ना जाए। डरो नहीं, बाज औकात जो बिखरता है वही असल होता है। मेरी माँ कहती थी, बेटा जो चुप रहते हैं वही सबसे ज्यादा बोलना चाहते हैं। तेरी माँ ने सच कहा, और तो भी उन्हीं खामोश लोगों में से है। तुम जैसे दोस्त का होना खुश नसीबी है, वरना कुछ लोग तो दुख बांटने के भी लायक नहीं होते। दोस्ती का मतलब ही तो ये है कि जब सब छोड़ जाए, एक शख्स तुम्हारी साथ खड़ा हो। मुझे नहीं मालूम मैं कब ठीक होऊंगा, शायद कभी ठीक हो भी सकूंगा। वक्त का नहीं पत्ता यार, पर कभी कभी वक्त से पहले सब कुछ खत्म हो जाता है। बस ये दिल है ना, इसको समझाना मुश्किल है। मान भी जाता है मगर मान कर भी नहीं मानता। दिल को मनाना मुश्किल है, लेकिन जो लोग कोशिश करते हैं वही असल दोस्त होते हैं। कभी कभी सोचता हूं अगर माहम लूट आए तो क्या मैं इसे फिर से वही इज्जत दे सकूंगा? अगर वो लूट आए तो सब कुछ नया होगा, पर दर्द शायद पुराना ही रहेगा। चिल्लू, छोड़ो उन बातों को, तुम बताओ तुम्हारी जिंदगी में कोई ऐसा आया है जो तुम्हें मुकम्मल कर दे? अली, शायद हम सब किसी न किसी की तलाश में होते हैं, मगर मुकम्मल होना किस्मत वालों को नसीब होता है। तुम वापस आ गई हो माहम? मैंने तो ये मंजर सिर्फ ख्वाबों में देखा था। हाँ अली, मैं वापस आ गई हूं, लेकिन दिल कभी गया ही नहीं था। जब तुम चली गई थी लगता था जैसे सांस लेना भी बोझ बन गया हो। तुम्हारी खामोशी में भी वो सदाएं थीं जो दिल तक आती थीं। मैंने बहुत कुछ कहा था, लेकिन दिल में हमेशा तुम ही रही। मैं तुम्हारे लफ्जों से नहीं, तुम्हारे इंतजार से जड़ी रही। ये पार्क, ये बेंच, हर चीज तुम्हारी याद दिलाती है। ये रास्ते मुझे तुम तक ले आए जैसे कुदरत का फैसला हो। मैं तुम्हें इल्जाम नहीं देता, वक्त ही ऐसा था। दोनों मजबूर थे।
मैं भी हर लम्हा यही सोचती थी कि शायद एक दिन हम फिर मिलेंगे। मेरे लफ्ज़ कमज़ोर पड़ जाते हैं जब तुम सामने होती हो। तकदीर ने हमसे खेल खेला मगर अब हम जीत सकते हैं। फिर भी तुम्हें खोने के बाद ही तुम्हारी अहमियत समझ आई। मेरे अंदर का खालीपन सिर्फ तुम से भर सकता है। क्या तुम्हें भी कभी मेरी कमी महसूस हुई थी? तुम्हारी आंखों में आज वो सच्चाई है जो हमेशा चाही। हर दिन तुम्हारे खत के इंतज़ार में गुजरता था, जो कभी नहीं आया। मैंने हर रोज वो खत लिखा, मगर कभी भेज ना पाई। अब भी वक्त है माहम, शायद हम फिर से शुरू कर सकते हैं। मैं चाहती हूं कि हम फिर से उम्मीद का आगाज करें। तुम जानती हो माहम, मैंने खुद से 1000 बार लड़ाइयां की, बस तुम्हें याद करने से कभी ना रोक पाया। और मैंने हर दुआ के बाद सिर्फ तुम्हारा नाम लिया, जैसे तुम मेरी हर कबूलियत की कुंजी हो। काश पहले समझ जाता कि अना से रिश्ते बचते नहीं टूटते हैं, मगर शायद कुछ सबक वक्त ही सिखाता है। हम सब वक्त के शागिर्द हैं अली, मगर जो सबक सच्चाई से सीखा जाए वो उम्र भर साथ रहता है। अब जब तुम मेरे सामने हो तो हर दुख हर परेशानी पीछे रह गई है। तुम ही मेरी असल हो, और तुम ही मेरी पनाह, मेरी सलामती, मेरे दिल का करार। पता है माहम, जब तुम नहीं थी मैं अक्सर इसी पाक आकर खुद से बातें करता था, जैसे तुम सुन रही हो। और मैं हर रोज तुम्हें ख्वाब में देखती थी कि तुम मेरे सामने बैठे हो, कुछ कहे बगैर सब कुछ कह रहे हो। मोहब्बत को लफ्ज़ों की ज़रूरत कम और एहसास की ज़्यादा होती है, और तुम हमेशा मेरे एहसास में जिंदा रहे। तुम्हारे बगैर सब कुछ अधूरा था, अब लगता है हर चीज अपनी जगह वापस आ गई है। मैं चाहता हूं हम कहीं दूर चलें जहां सिर्फ हम हों, कोई पछतावा, कोई फासला ना हो। मैं तुम्हारे साथ हर जगह चल सकती हूँ, बस तुम मेरा हाथ ना छोड़ना। ये हाथ पकड़ा है तो सिर्फ जिंदगी भर के लिए, ना वक्त ना किस्मत अब हमें जुदा करेगी। फिर चुल्लू इस नई कहानी का आगाज करे, जो सिर्फ हमारे लिए लिखी गई हो। पहला सफ़हा आज है, और तुम ही मेरी पहली सतर। और तुम मेरे दिल की पहली आवाज जो अब हमेशा सुनाई देगी। माहम, अगर तुम मुस्करा रही हो तो समझो दुनिया का हर रंग रोशन हो गया है। और अगर तुम मेरे साथ हो तो मुझे किसी और खुशी की जरूरत ही नहीं। तो फिर माहम, क्या तुम मेरी जिंदगी बनने के लिए हमेशा के लिए मेरा हाथ थामोगी? अली, मैं पहले ही तुम्हारी थी हूं और हमेशा रहूंगी। अब कभी जुदा नहीं होंगे।